चौरे टकले अब तू ही खा जावे हो या सवरे अमरूद है। भाई साहब तुम एक बात बताओ, मालकिन ने न्यों कही कि तुम तीनों भैया जामे थे आधो आधो खा लियो और जी दे रो ना है। अरे जा अमरूद दे दे, ने फोड़ दूंगा जा अमरूद तेरी खोपड़ी है। ओ छरे आवे को गूलरास हो।